कैसा है भाई ठीक है ठीक है आप किधर से उत्तर प्रदेश इंडिया इंडिया से कब आया मालदीप में हो गया एक मास एक एक महीना हो गया आ, एक महीना हो गया अब जब आया है मालदीप में कितना खर्चा हो गया इंडिया का। खर्चा हो गया इंडियन पैसा एक लाख बीस हज़ार एक लाख बीस हजार इंडिया ओनली हाँ तो बहुत कमती है भाई आप क्या काम करता है इधर मैं कारपेंटर बारबेंडर यहाँ भी तो हर एक काम करना पड़ता है कारपेंटर और बारपेंटर आपका सैलरी कितना कितना डॉलर मिल देता है इधर से फोर हंड्रेड डॉलर है फोर हंड्रेड डॉलर डॉलर और आप कितना घंटा आपका ड्यूटी आठ घंटा ड्यूटी है तीन घंटा ओवरटाइम है आठ घंटा ड्यूटी तीन घंटा ओवरटाइम टाइम ओवर भी मिलता है आपका ना तो महीना का बाद तो कितना डॉलर आपका आता है वही अपना 450 सौ पंचायस आएगा सात सौ डॉलर आएगा ये हाँ। हमारा बांग्लादेश का कितना खर्चा होता है हाँ। जब मालदीप आएगा आता है तकरीबन सौ लाख पाँच लाख खर्चा होता है एक एक हाँ एक एक बंदा का हाँ। बहुत ज़्यादा है ना ज़्यादा है किस लिए ज़्यादा है और आपका जो कमती है कमती है ये कमती है किस लिए थोड़ा पता होना मेरे को अब इंडिया को गवर्नमेंट है कैसा भेज रही है कितना लग रहा है ऐसा भेज रहा है अच्छा इंडियन का गवर्नमेंट अच्छा है हाँ। इसलिए बहुत कमती है आपके लिए सरा हाँ। वही काम कैसा चलता है इधर अच्छा चल रहा है अब महीने का तो, का तो कितना डॉलर आपका आता है वही अपना चार सौ पंचायत साढ़े चार सौ पाँच सौ आएगा सात सौ पाँच सौ डॉलर आएगा माशाल्लाह आपके लिए अच्छा है ना और हमारा बंदा इधर आता है सौ लाख के पाँच लाख खर्च कर आता है फिर भी यही डॉलर मिलता है सात सौ पचास और पाँच सौ डॉलर भी मिलता है लेकिन आप, आप से हमारा जो हम इधर आया डबल से डबल खर्च हो गया हमारा तो आपके लिए तो अच्छा है ना चलो ठीक है थैंक यू भैया तो प्रियो दर्शक अपना अवश्य सुनते पड़से एक जो इंडियन भाई ये बोलते से तदर গভর্নমেন্ট ভালো সেই এজেন্ট ভালো সে কারণে তাদের কম টাকা খরচ হয় আর আমরা প্রত্যেকটা বাঙালি যখন মালদ্বীপে আসি প্রত্যেকটা বাংলাদেশিদের পাঁচ থেকে ছ লক্ষ টাকা খরচ হয় তো তাদের সেই বলতেছে তাদের গভর্নমেন্ট ভালো সেই এজেন্ট ভালো সে কারণে তাদের কম টাকা খরচ হয় আর আমাদের যে এজেন্টগুলো আছে বা গভর্নমেন্টের পক্ষ থেকে এই ধরনের কোনো সুযোগ সুবিধা আমাদেরকে দেয় না বাংলাদেশিদের জন্য আমরা পাই না সেই কারণে আমরা এত টাকা খরচ করে মালদ্বীপে আসতে হয় শুধু মালদ্বীপ না আমি বিভিন্ন দেশের দেখেছি বিভিন্ন দেশে যাইতে হলে আমাদেরকে ডাবলের ডাবল টাকা ছয় লক্ষ টাকা সাত লক্ষ টাকা পাঁচ লক্ষ টাকা এইভাবে খরচ হয় এটা আসলে কেন খরচ হয় সেটা আসলে যদিও আমাদের কাছে প্রশ্নের উত্তর থাকে প্রতিবাদ করার আমাদের সেই শক্তি থাকে না আর আমাদের কেন ফাঁস থেকে ছ লক্ষ টাকা লাগে মালদ্বীপে আসতে যতটুকু বুঝি আমাদের একটা বিষা আমাদের হাতে আসতে হলে কয়েকটা দালাল হাতে হয়ে আমাদের হাতে ফাইনালি চলে আসে তো এক একটা দালাল যদি বিশ হাজার পঞ্চাশ হাজার টাকা করে খাইতে থাকে তো খাইতে খাইতে মনে করেন একটা বিষার মূল্য এভাবে ফাঁস থেকে ছ লক্ষ টাকা হয়ে যায় এই হচ্ছে মূল কাহিনী